असलकम मेरा नाम है इमरान और आप देख रहे हैं ग्लेज इन्फो यूट्यूब चैनल क्या आपने कभी सोचा कि मुसलमान कितने ताकतवर हैं या अगर उम्मत मुसलिम मुतहद हो जाए तो क्या वो दुनिया में सुपर पावर बन सकते हैं इस वीडियो में हम आपको यही सब बताने वाले हैं मोहतरम नाजरीन इस वक्त दुनिया की आबादी सात अरब उनासी करोड़ है जिसमें से एक अरब नवे करोड़ मुसलमान आबाद है जो कि दुनिया की कुल आबादी का चौबीस फ़ीसद बनती है यानी कि हर चार में से एक शख्स मुसलमान है मजहब के लिहाज से दो अरब तीस करोड़ ईसाइयों के बाद एक अरब नबे करोड़ आबादी के हिसाब से मुसलमान दुनिया में दूसरे नंबर पर है मुसलमानों की आबादी की शरा पैदाइश दो इशारिया पाँच फ़ीसद जबकि शर् अमवा सिफ़र इशारिया आठ फ़ीसद हैं मशरक़ में इंडोनेशिया से लेके मगरब में मराकश तक फैली हुई मुस्लिम दुनिया में बावन अक्सरियती मुस्लिम ममालिक हैं जिनमें मुसलमान अक्सरियत में हैं यानी दुनिया के कुल एक सौ छियानवे ममालिक में से बावन ममालिक मुसलमानों के पास हैं अगर ये बावन ममालिक मुतहद हो जाएँ तो आपने सोचा है कि क्या होगा आइए आपको बताते हैं नाजरीन अगर ये बावन मुस्लिम ममालिक मुतहद होकर एक मुल्क बन जाए तो उस सूरत में उम्म मुस्लिम की मजमू आबादी एक अरब पचास करोड़ बनेगी जो कि इस मुतहद मुल्क में मौजूद होगी इसकी शरह ख्वानंदगी नबे फ़ीसद होगी जबकि इस मुल्क का रकबा छब्बीस मिलियन मुरबा किलोमीटर होगा जो कि दुनिया के 148 मिलियन मुरबा किलोमीटर रकबे का सत्रह इशारिया पाँच फ़ीसद बनता है अब आते हैं मीषत की तरफ नाजरीन इस मुतहद मुस्लिम मुल्क की कुल जीडीपी डी पी पाँच ट्रिलियन होगी यानी कि पाँच हज़ार अरब डॉलर जो कि अमेरिका चाइना और जापान के बाद दुनिया में चौथे नंबर पर बनती है इस जी को अगर तमाम आबादी पर तकसीम कर दिया जाए तो जी पर कैपिटा कहलाएगी जो कि इस मुतहद मुस्लिम मुल्क की होगी पाँच हज़ार एक सौ डॉलर सालाना जी हाँ नाजरीन और ये बनती है आलमी मालियाती फंड के 2019 के आदाद और शुमार के मुताबिक दुनिया की पचासीवी रैंकिंग यानी पचासीवी नंबर पर यह मुतहदा मुल्क होगा जीडीपी पर कैपिटा के हिसाब से इस मुल्क की बरामदात 1600 अरब डॉलर के साथ दुनिया में पहले नंबर पर होंगी जबकि इसकी दरामदात 1700 अरब डॉलर के साथ अमेरिका और चाइना के बाद दुनिया में तीसरे नंबर पर होंगी इस मुल्क इस की बरामदात तेल गैस कोयला धाते, अनाज दस्तकारियां, चमड़े की मनवात हलाल गोश्त और कीमती पत्थर वगैरह होंगी मुस्लिम ममालिक पास दुनिया की बेहतरीन जोग्राफियाई पोजीशन है अगर मुस्लिम ममालिक मुतह होकर एक मुल्क बन जाए तो उस मुल्क के पास दुनिया के गर्म तरीन इलाकों में से एक जैसा कि सहारा का रेगिस्तान और दुनिया के सर तरीन इलाकों में से एक जैसा कि सियाचिन ग्लेशियर भी होंगे इस मुतहद मुल्क के पास चार पहाड़ी सिलसिले जो कि दुनिया के बुलंद तरीन पहाड़ी सिलसिले हैं जैसा कि हिमालय क़ुरा्रम हिंदुकश और कोहे पहमीर का पहाड़ी सिलसिला और इसके अलावा मिसर और पाकिस्तान जैसे जरखेज़ मैदान भी होंगे इस मुल्क के पास दुनिया के बेहतरीन फिजाई रास्ते और समंदरी रास्ते भी होंगे इसके अलावा इस मुल्क के पास नो टाइम जोन होंगे यानी इस मुल्क का साइज़ इतना बड़ा होगा कि इसमें नो टाइम जोन आते होंगे इस मुल्क के पास अहम मदनियात जैसा कि तेल गैस कोयला लोहा सोना चांदी, तांबा, क्रोमाइट और मार्बल वगैरह होंगे इस मुल्क में चार मौसम भी होंगे यानी कि ये उस पोजीशन पर वाक़ है जहाँ चारों मौसम पाए जाते हैं अगर सिर्फ तेल की बात की जाए तो दुनिया के दस तेल बरामद करने वाले मुमालिक में से सात मुसलमानों के पास हैं यानी कि यह मुल्क दुनिया में तेल की बरामद में पहले नंबर पर होगा सबसे आखिर में आते हैं दिफाई सलाहियत की तरफ नाजरीन इस मुतहद मुस्लिम मुल्क के पास दुनिया की बेहतरीन दिफाई सलाहियत होगी क्योंकि इस मुल्क की अक्सरियती आबादी मुसलमान होगी जो कि नज़रियाती तौर पर एक ही कौम है और एक ही रब पर यानी अल्लाह पर ईमान रखते हैं और इनके पास जज्ब जहाद है जो कि जंग में हौसला बढ़ाता है और इसके अलावा माजी की शानदार यादें हैं जो कि इंसान को हिम्मत हारने नहीं देती इस मुतहद मुस्लिम मुल्क का कुल रकबा भी बहुत बड़ा होगा जिसे चंद एटमी हथियारों से मिटाना भी नामुमकिन होगा और अगर ज़्यादा मकदार में एटमी हथियार इस्तेमाल किए जाए तो भी हमला करने वाले खुद इस हमले की जद से नहीं बच सकेंगे क्योंकि इतना ज़्यादा एटमी मवाद इस पूरी दुनिया पर किसी भी मखलूक को जिंदा नहीं छोड़ेगा इस मुल्क की हाजिर फ़ौज की तादाद सैंतालीस लाख होगी जबकि इसकी रिज़र्व फ़ौज यानी रिजर्व मिलिट्री, छब्बीस लाख और मिलिट्री फोर्सेस, यानी नीम फ़ौजी दस्ते तैंतीस लाख होंगे इस मुल्क का मुतहदा दिफाई बजट 200 अरब डॉलर होगा जो कि दुनिया के कुल दिफाई बजट 1600 अरब डॉलर का आठवां हिस्सा बनता है उम्मत मु के इस मुतहद मुल्क के पास बीस हज़ार टेंक होंगे जबकि जंगी जहाज़ों की तादाद चार हज़ार होगी आबदोजे उनतालीस और सात खलई सियाारचे यानी सेटेलाइट्स होंगी इसके अलावा एक सौ साठ एटम बम होंगे जो कि इस वक्त सिर्फ़ पाकिस्तान के पास मौजूद हैं जो इस मुल्क की मिज़ाइल रेंज तीन हज़ार किलोमीटर होगी जिस बेलस्टिक मिज़ाइल और क्रूज़ मिज़ाइल भी शामिल हैं नाजरीन ये वीडियो मुसलमानों का हौसला बढ़ाने के लिए है क्योंकि हमें ये नहीं सोचना कि हम कमज़ोर हैं बल्कि हम मार इसलिए खा रहे हैं क्योंकि हम हम आपस में खाना जंगी का शिकार हैं और इस मसले का हल आपस में इतहादाक़ से ही हल किया जा सकता है अगर आज भी मुसलमान मुतहद हो जाए तो दुनिया इस वक्त भी इनके काबू में है बस ज़रा सा सोचने और समझने की ज़रूरत है वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए ग्लेज इन्फू चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए हमारी ऐसी ही मज़ीद अच्छी वीडियोस का इंतज़ार कीजिए मिलते हैं अल्लाह अस्सलाम वालेकुम